सर्दी खांसी के 5 आसान घरेलू टिप्स। 1. अदरक और शहद का सेवन। अदरक का रस निकालकर उसमें शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार लेने से खांसी और गले की खराश में राहत मिलती है। 2. हल्दी वाला दूध, गोल्डन मिल्क। रात को सोने से पहले गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। 3. भाप लेना, स्टीम। गर्म पानी की भाप लेने से नाक बंद खुलती है और सर्दी में आराम मिलता है। 4. गुनगुना पानी पिएं, ठंडे पानी से बचें और दिन भर गुनगुना पानी पीने की आदत डालें। 5. तुलसी और काली मिर्च का काढ़ा। तुलसी के पत्ते, काली मिर्च और अदरक उबालकर काढ़ा बनाएं। ये सर्दी खांसी में बहुत असरदार है।